नमस्कार, मैं रश्मि। स्वागत है आपका देश के नंबर 1 न्यूज चैनल प्रजातंत्र टीवी में। मक्सी पुराने एबी रोड सहकारी बैंक के पास स्थित स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एटीएम को 3 अज्ञात नकाबपोश बदमाशों ने तोड़कर लूटने की कोशिश की, लेकिन एटीएम लूटने में वे असफल रहे। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। फिलहाल पुलिस नगर के मुख्य मार्गों पर लगे सीसीटीवी कैमरे को खंगाल रही है। जानकारी के अनुसार 3 नकाबपोश बदमाश करीब रात की 2:30 बजे एटीएम में घुस आए और आधे घंटे तक एटीएम को तोड़ने की मशक्कत करते रहे। एटीएम का सायरन बजने के बाद वे वहां से फरार हो गए।